अगर आप शाहीन बाग, जसोला या ओखला में रहते हैं तो जरा रुकिए। क्या आपकी वॉच भी बार बार रुक रुक कर चलती है? बिल्कुल वैसे ही जैसे ओखला की सड़कों पर ट्रैफिक चलता है। क्योंकि हर बार प्रॉब्लम सिर्फ सेल की नहीं होती। कई बार आपकी वॉच को चाहिए होती है प्रॉपर सर्विसिंग, ताकि उसके अंदर का मूवमेंट स्मूथ रहे और आपकी वॉच फिर से परफेक्ट टाइम दिखाए। चाहे आपकी वॉच स्लो चल रही हो, बार बार रुक जाती हो या काफी समय से सर्विसिंग नहीं हुई हो, हर वॉच को समय समय पर केयर की जरूरत होती है। तो अपनी फेवरेट वॉच लेकर आइए। टाइमफ्लेक्स वॉचेस, शाहीन बाग। यहाँ मिलती है एक्सपर्ट वॉच सर्विसिंग, डिटेल क्लीनिंग, एक्यूरेट ट्यूनिंग और लॉन्ग लास्टिंग परफॉर्मेंस। हम आपकी वॉच को ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे वो हमारी अपनी हो। तो अब और इंतजार मत कीजिए, आज ही विजिट करिए टाइमफ्लेक्स वॉचेस, शाहीन बाग।